ये भाईजान येलो की फीमेल और वाइट का मेल है। ये वाइट के जोड़े हैं, ब्रीडर जोड़े हैं। ठीक है। ये राह के बच्चे हैं, कलर निकाल रहे हैं माशाल्लाह। गुफन का कटू जी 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 गुफन ये माशाल्लाह नायाब है काफ़ी। जी जी। उसमें ब्लू मेल है और क्रीमिनो फीमेल है। ठीक है माशाल्लाह। ये दो पेयर बड़े हैं सन के नोर के। ठीक है। ये पेयर मिलेगा फाइनल 70,000 में। 70,000 रुपये में एक पेयर। एक पेयर जी माशाल्लाह। ये डीएनए के साथ है। फाइनल रहेगा। ये डीएनए के साथ है विदाउट डीएनए? इसमें डीएनए मिल जाएगा इंशाल्लाह। ये फुल टॉकिंग है लेकिन हैंड टेम नहीं है। अच्छा ये छोटी हैं एज में या बड़ी फीमेल है? ये इसमें ना एक बड़ी फीमेल है। ठीक है। ब्रीडर फीमेल 3-4 साल एज है उसकी। अच्छा ये पेयर मिलेगा 70,000 रुपये का, डीएनए पेपर के साथ है।